एक हरे भरे जंगल में एक बहुत मोटा हाथी रहता था। उसका नाम था गोलू। गोलू इतना मोटा था कि जब वह चलता तो जमीन हल्की हल्की कांपने लगती और पास के पेड़ों से पत्ते गिरने लगते। बाकी जानवर उससे डरते नहीं थे, बल्कि उसे देखकर मुस्कुराते थे, क्योंकि गोलू बहुत ही दयालु और मददगार था। वह रोज नदी से पानी लाकर छोटे हिरणों को पिलाता और ऊंचे पेड़ों से पत्तियां तोड़कर बंदरों को देता। एक दिन जंगल में भयंकर आग लग गई। सारे जानवर घबरा गए और इधर उधर भागने लगे। गोलू बिना देर किए नदी की ओर दौड़ा, अपनी सूंड में ढेर सारा पानी भरा और आग पर उड़ेल दिया। बार बार ऐसा करते हुए उसने आग बुझाने में सबकी मदद की। उसकी मोटी देह और बड़ी ताकत उस दिन जंगल के लिए वरदान बन गई। आग बुझने के बाद सारे जानवर गोलू के पास आए और उसका धन्यवाद किया। गोलू शर्माते हुए मुस्कुरा दिया। उस दिन सबको समझ आया कि मोटा या पतला होना जरूरी नहीं, बल्कि दिल का बड़ा होना सबसे ज्यादा मायने रखता है।